सुनो वो नाम, हिरण्य कश्यप था राजा घमंडी, स्वयं को कहता था बस भगवान। ब्रह्मा का तप था किया कठोर, देवों ने उसको था रोका बहुत। आंधी भी भेजी और भेजा तूफान, पर रुके ना उसके होठों के बोल। तब का भाव था उसका अटल, देवों ने रोका पर रहा अचल। जोर था ऐसा उसकी अटलता में, ब्रह्मा भी पहुंचे फिर देने को वर। आंखें खुली तो मांगा ये वर, ना पशु आदमी छू सके सर, शस्त्र कोई मुझे छू ना सके, अस्त्र भी हो मेरे आगे विफल। दिन में मरू ना रात में, ना स्थल पे ना आकाश में, देव असुर ना करे प्रहार, ना भीतर मरू ना मरू बाहर। रात लिखी ना मौत हो, ना दिन में भी कोई ले मेरे प्राण, मार सके ना कोई गंधर्व, अमर रहे बस मेरी ये शान। पाके ये वर था चढ़ा अहम, हर प्राणी था जाता उससे सहम, मार सके ना कोई उसे बस यही था वाला झूठा वहम। पापों को धरती न करती सहन, पापी पे हरी न करते रहम, आते हैं स्वयं प्रभु धरा में करने को भंग पापी वहम। प्रभु के नाम का पारस तूने, वो हो जाए सोना, वो हो जाए सोना। दो अक्षर था शब्द हरी है, लेकिन बड़ा सनोना, लेकिन बड़ा सनोना। न था वो शख्स हरि का, उसे न भाता था अक्स हरि का। जहाँ था हरि का नाम निषेध, वहीं पे जन्मा था भक्त हरि का। नाम उसका था प्रहलाद, हरि की स्तुति का उसमें था भाग। जहाँ ते रहते सभी असुर, हरि का नाम वहाँ गया था जाग। पता लगा जो खोला था रक्त, बेटा था उसका हरि का भक्त। किया था बेटे को वैसे सचेत, रोक नाम ये इसी तो वक्त। बेटा तो गाता पर हरि का छंद, देख उसे हुआ पिता प्रचंड। कुछ भी न सूझी तो कर बैठा तय कि बेटे को दे देगा मृत्यु का दंड। कारागार मैं फेंका उसे, जहाँ चारों तरफ थे सर्प बिछे। लीला हरि की बड़ी अजब, ना सर्प उसे थे छू भी सके। दिया था विश्व और खाई से फेंका था, राजा के कर्मों को हरि ने देखा था। कैसे भला उसे मौत छुए, हरि की छाया में राजा का बेटा था। उसको मिला था वर भी अजीब, लपटे न छुएगी उसका शरीर, नाम होलिका था। प्रहलाद को गोद पे ले बैठी फिर, ज्वाला में बैठी न डरी जरा। हरि नाम का जादू चला, प्रहलाद को ना हानि हुई, खुद को वो बैठी पर पूरी जला।